ટેક્સટાઇલ ઉદ્યોગમાં સારી તેજી જોવા મળશે તેવી આશા વ્યક્ત કરી છે લાપાંચમનો દિવસ માનવ દ્વારા ઉજવાતી દિવાળીનો પૂર્ણકાળ ગણાય છે અને આ દિવસથી જ દેવોની દિવાળીની શરૂઆત થાય છે ધાર્મિક દ્રષ્ટિએ આ દિવસનું ઘણું મહત્ત્વ રહેલું છે લાપાંચમના શુભ મુહૂર્તે સુરતના ટેક્સટાઇલ વેપારીઓએ પોતાની દુકાનો ખોલીને व्यापार धंधा ने शुरुआत करी है थी देखिए लाभंचम का मुहूर्त है हमें आशा रहती है व्यापारी की जैसे ही दीपावली की पूजा होती है सभी अपने अपने प्रतिष्ठान बंद करके अपने कोई वतन चले जाते हैं कहीं घूमने चले जाते हैं कई सूरत में रहते हैं लेकिन ठीक लाभ पंचम के दिन ये परंपरा चली आ रही है हमारे सूरत की कि ठीक छह दिन के बाद में लाभ पंचम जैसे ही आएगा उसी दिन मार्केट खुलता है तो आज का जो लाभ पंचम है उसको हम अच्छे मुहूर्त के हिसाब से पूजा अर्चना करते हैं और ऊपर वाले से लक्ष्मी महा से गणेश जी से प्रार्थना करते हैं कि हमारा यह साल सुख जाए और बहुत अच्छा जाए जिस तरह हम दीपावली की पूजा करते हैं उसी तरह है ये लाभ पंचम का पूजन है इससे हम सर्वोपरि मानते अपने हिंदू शास्त्र में सना, हिंदू सनातन में और अभी अगर आपको मैं बात करनी चाहूँ तो ये दीपावली थी हमारे पच्चीस सालों की तुलना में ये दीपावली पच्चीस से तीस परसेंट कमजोर थी तो विशेषतः हम ये प्रार्थना करते हैं कि अब आने वाला साल है वो सूरज कपड़ा व्यापारियों के लिए बहुत अच्छा जाए जिसकी शुरुआत हम आज पूजा करके शुरू कर दी है और धीरे धीरे व्यापारी आएंगे वैसे मार्केट खुलता जाएगा कुल मिला के आज से जो मार्केट खुलने की है, शुरुआत हो चुकी है वो लाभांसम करिए